जब भी हमें हिचकी आती है तो हमें ऐसा लगता है जैसे हमें कोई याद कर रहा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये हमारा सिर्फ एक मिथ है। साइंटिफिक रीज़न के अनुसार हमारे बॉडी में एक मसल होता है जिसे डायफ्राम कहते हैं, जो हमारी छाती और पेट के बीच में होता है। जब हमारे पेट में गैस भर जाती है तो डायफ्राम उत्तेजित होकर सिकुड़ जाता है, तो हमारे फेफड़ों में जाने वाली हवा रुकावट के कारण एक अजीब सी आवाज़ पैदा करती है जिसे हिचकी कहते हैं। जब हमें हिचकी आए तो ऐसे में ठंडा पानी पीने से हमारे डायफ्राम में होने वाली उत्तेजना शांत हो जाती है, जिससे कि हिचकी समाप्त हो जाती है। कभी कभार सांस रोकने से और अचानक से डरावनी चीज़ें देखने से भी हमारा माइंड डाइवर्ट हो जाता है, जिस कारण से हिचकी रुक जाती है। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल हैप्पी क्लॉक को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ मेरे वीडियोस को लाइक करना ना भूलें।